गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू स्टूडेंट्स. टुडे आई एम स्टार्टिंग अ न्यू चैप्टर स्टैटिस्टिक्स. इन स्टैटिस्टिक्स जनरली इन योर सिलेबस सेंट्रल टेंडेंसी कम्स. इन क्लास 9th आई हैड डिफाइंड स्टैटिस्टिक्स. स्टैटिस्टिक्स इज अ ब्रांच ऑफ मैथमेटिक्स इन विच वी स्टडी अबाउट द वेरियस डेटा एंड इट्स रिप्रेजेंटेशंस. बट इन क्लास 10th under statistics very important term central tendency comes. Central tendency means mean value of any data. Under central tendency there are three terms. One is mean, second is median, and third one is mode. So mean, median, and mode, these are the three terms of central tendency. Under central tendency, the three terms come: mean, median, and mode. So in your syllabus, mean, median, and mode very important. But to find mean, there are three methods. Mean ko find karne ki three methods aap padhenge. First one is called direct method. Second is called assumed mean method, and third one is step deviation method. Only methods are different. Of same question, the answer will be same, but the method will be different. But before to start a question to find the mean from any method, you should know some basic terms like class mark. Class mark, हमने class 9th में भी बताया था. Class mark is denoted by x, small x. How can you find class mark? To find the class mark, there is a formula. Upper limit plus lower limit upon mid 2. Suppose that there is a class interval 10 to 20. What is the class mark of 10 to 20? Very easy. The class mark of 10 to 20 is 10 plus 20 by 2. That is 30 by 2. That is 15. So we can say generally that class mark is mid value. Class mark is mid value. So the class mark of 10 to 20 is 15. And second term is frequency, that you know already in class 9th, class 8th also. Now I am starting a question. To take a question here, question is, firstly I will find mean. Mean is also called arithmetic mean, either average. Mean is also called arithmetic mean, either average. Find mean of the following data. Using direct method. So firstly I will consider on the direct method कि direct method से हम कैसे find करेंगे किसी भी data का mean. तो यहां पे पहले हम formula लिखना चाहता हूं कि direct method से mean निकालने का क्या formula है. Mean is denoted by generally x bar and that is equal to sigma fx upon sigma f. यहां पे sigma fx को fix भी लिख सकते हैं बट हम i को ignore कर देते हैं, i for integers. तो generally हम तो simple way में लिखेंगे sigma fx by sigma f. Sigma क्या है? Sigma का use, sigma is generally summation. किसी भी data को यदि आप add करते हैं तो उसको हम sigma से denote करते हैं.
that is the sum of all the data, all the observation is denoted by sigma. So sigma is summation. So f into x, here f is frequency and x is class mark, and here f is frequency. So I am taking here one question. Question is class interval and frequency. Only these two things will be given to you. Class mark and frequency will be given to you. 0 to 20, 20 to 40, 40 to 60, 60 to 80, 80 to 100. These are class interval in overlapping method, and its respective frequency is 3, 4, 2, 5, 6. So these two basic things will be given to you to find the mean of any data. Class interval and frequency will be given to you. So what I have to do? मुझे क्या करना है इसमें? तो आपको सबसे पहले यहाँ पे x निकालना होगा. x means class mark. x means class mark. क्लास मार्क का मैंने भी फॉर्मूला बताया, अपर लिमिट प्लस लोअर लिमिट अपॉन में टू. तो 0 प्लस 20 बाय 2 डेट मीन्स 10, नेक्स्ट वाले का हो जाएगा 30, यानी 20 20 का गैप है तो 20 20 ऐड हम कर देंगे 50, 70, 90. ये हो गया एक्स का वैल्यू जिसको हम क्लास मार्क कहते हैं. अब हम यहाँ पे एफ इंटू एक्स फाइंड करेंगे. फ्रीक्वेंसी को रिस्पेक्टिव क्लास मार्क से मल्टीप्लाई करते जाएंगे. 10 3 जा 30, 34 जा 120, 52 जा 100, 75 जा 350, 96 जा 540. अब हम इसको ऐड करेंगे सिग्मा एफ एक्स, और इसको भी ऐड करेंगे तो सिग्मा एफ हो जाएगा. एफ एक्स को ऐड करेंगे तो सिग्मा एफ एक्स होगा. इसको ऐड करने पे हो जाएगा वन वन फोर जीरो, और सिग्मा एफ को ऐड करने पे हो जाएगा 20. तो अब हम मीन का फॉर्मूला लगाएंगे. सिग्मा एफ एक्स बाय सिग्मा एफ, तो सिग्मा एफ एक्स का वैल्यू आया है 1140, और सिग्मा एफ आया है 20. 0 0 कैंसिल हो जाएगा, इसको 2 से कैंसिल करेंगे. 57 इज द मीन ऑफ द गिवन डेटा. नाउ स्टूडेंट्स, नेक्स्ट क्वेश्चन आई एम टेकिंग हियर, सेम टाइप ऑफ क्वेश्चन. एक और क्वेश्चन मैं डायरेक्ट मेथड से आपको बताता हूं, इसमें आप कोशिश कीजिए 100% उसको ऑब्जर्व करने का. यहां पे मैं आपको मार्क्स दिया हूं जिसको क्लास इंटरवल हम कहेंगे मार्क्स को, और यहां नंबर ऑफ स्टूडेंट्स दिया हूं मैं जो कि फ्रीक्वेंसी यहां पे है. तो आपको मैंने पहले ही बताया था कि ये दो इन्फॉर्मेशन आपको ऑलरेडी दिए रहेंगे. और सबसे बेसिक चीज ये है कि कभी कभी नंबर ऑफ स्टूडेंट्स या फ्रीक्वेंसी आपको असेंडिंग ऑर्डर में दे दिया जाए, तो वहां पे इसको आप फ्रीक्वेंसी नहीं समझिएगा, सीएफ समझिएगा, कुमुलेटिव फ्रीक्वेंसी, जो क्लास नाइन्थ में मैंने आपको बताया था. और कुमुलेटिव फ्रीक्वेंसी से मैं आपको फ्रीक्वेंसी निकालना बताए थे कि फर्स्ट का फर्स्ट होता है, उसके बाद हम सक्सेसिव में से प्रेडेसेसिव को माइनस करते जाते हैं, यानी अगले वाले आगे वाले टर्म में से पीछे वाले टर्म को माइनस करके हम फ्रीक्वेंसी निकालते हैं. बट यहाँ पे ऐसी बात नहीं है, यहाँ पे ऑर्डर जो है वो असेंडिंग या डिसेंडिंग के केस में नहीं है. तो ये फ्रीक्वेंसी है और ये क्लास इंटरवल है. तो आपको पता है कि मीन निकालने के लिए डायरेक्ट मेथड से हमको सबसे पहले एक्स की जरूरत होती है जिसको हम क्लास मार्क कहते हैं. एक्स कैसे निकालते हैं, आपने देखा फर्स्ट क्वेश्चन में हमने आपको बताया था, फॉर्मूला भी दिया था, अपर लिमिट प्लस लोअर लिमिट अपॉन टू. तो 10 प्लस 0 10, 10 बाय 2 5 होगा. उसके बाद आपको फॉर्मूला लगाने की जरूरत भी नहीं है कि ये जो आगे आगे देख रहे हैं 10 10 का डिफरेंस है, जैसे 0 से 10, 10 से 20 फिर 10 का डिफरेंस, 20 से 30 फिर 10 का डिफरेंस, तो वह 10 आपको ऐड करते जाना है इसमें. और ऐसे भी यदि आप निकालिएगा भी तब भी 20 प्लस 10 30, 30 बाई 2 का वैल्यू 15 होगा. अब 10 ऐड करते जाइए, 25, 35, 45, 55, 65, 75. अब मेरा काम है एफ इंटू एक्स फाइंड करना. तो यहाँ पे कैलकुलेशन आपका स्ट्रांग होना चाहिए, कहीं भी मिस्टेक होगा तो फिर मीन का जो वैल्यू होगा वो आपका गलत आ जाएगा. तो अब यहाँ पे मल्टीप्लाई करते हैं, 5 4 जा 20,
15 थ्री जा 45, 25 टू जा 50, 35 सिक्स जा 210, 45 फोर जा 180, 55 टू जा 110, 65 थ्री जा 195, 75 वन जा 75। अब हम दो चीज को ऐड करते हैं, एक तो एफ एक्स को ऐड करते हैं जिसको हम सिग्मा एफ एक्स से डिनोट करेंगे, और दूसरा हम फ्रीक्वेंसी को ऐड करेंगे जिसको हम सिग्मा एफ से डिनोट करेंगे। तो अब इन सारे एफ एक्स को मैं ऐड करूंगा, 5 + 5 = 10, + 5 = 15, 1 + 7 = 8, 9 + 8 = 17, 118, 18 + 8 = 26, 27 = 32, 36 = 38, 3, 3 = 4, 4 = 5, 5 + 6, 6 + 2 = 8, 885। और सिग्मा एफ को हम ऐड करेंगे, 4 + 3 = 7, + 2 = 9, + 6 = 15, + 4 = 19, + 2 = 21, + 3 = 24, + 1 = 25। तो सिग्मा एफ मेरा 25 आया और सिग्मा एफ एक्स 885 आया। तो अब जो हम मीन फाइंड करेंगे, तो मीन का फॉर्मूला आपको पता है, सिग्मा एफ एक्स बाय सिग्मा एफ। तो सिग्मा एफ एक्स का वैल्यू 885 अपॉन में सिग्मा एफ का वैल्यू 25, तो हम 5 से कैंसिल करेंगे इसको, 5 × 5 = 25, और ये हो जाएगा 177। अब हम 177 में 5 से डिवाइड करेंगे, तो 5 × 3 = 15, 2 × 5 = 25, 2 × 5 = 20, 35.4 मार्क्स। ये इस डेटा का मीन मार्क्स निकल गया 35.4। दैट मीन्स व्हेनेवर अ मीन विल बी आस्क्ड टू यू, जब भी मीन का क्वेश्चन आएगा तो आपको दो इन्फॉर्मेशन दिया जाएगा, एक तो क्लास इंटरवल जो किसी भी फॉर्म में हो, जैसे यहां पे मैंने क्लास इंटरवल को मार्क्स के फॉर्म में लिखा हूं, और दूसरा आपको फ्रीक्वेंसी दिया जाएगा जो किसी भी फॉर्म में आ सकता है, जैसे यहाँ पे नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है, कभी नंबर ऑफ पीपल आ जाएगा, कभी नंबर ऑफ पेशेंट्स आ जाएगा। तो मैंने ये दो इन्फॉर्मेशन आपको दिया, क्वेश्चन में भी दिया रहेगा। अब आपको निकालना क्या है, तो आपके दिमाग में होगा कि हम सबसे पहले हम एक्स फाइंड करेंगे, एक्स का मतलब क्लास मार्क। क्लास मार्क कैसे फाइंड करेंगे, मैं आपको पीछे फॉर्मूला भी दिया हूं कि अपर लिमिट प्लस लोअर लिमिट जो क्लास इंटरवल में होता है उसको ऐड करके 2 से डिवाइड कर देंगे, तो 0 + 10 = 10, 10/2 = 5। उसके बाद फिर हम देखेंगे क्लास इंटरवल में कितना का डिफरेंस है, क्लास साइज कितनी है, जितना क्लास साइज होगा क्लास इंटरवल का तो उसमें हम उतना ऐड करते जाएंगे आगे। और सबसे बड़ी बात आपको ये समझना है, क्लास इंटरवल जब भी दिया जाएगा आपको तो ओवरलैपिंग मेथड में दिया जाएगा, कभी भी आपको नॉन ओवरलैपिंग में नहीं दिया जाएगा। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं आप, ओवरलैपिंग है 0 से 10, तो फिर यहाँ 10 से यहाँ रिपीट किया गया है, 10 से 20, फिर यहाँ 20 यहाँ रिपीट है। तो इस तरह आपको इसको कहते हैं ओवरलैपिंग मेथड, जो क्लास 9th में भी आपको मैंने बताया था। तो ओवरलैपिंग मेथड में आपको दिया जाएगा हमेशा, तो वहां पे क्लास साइज सबका सेम ही होगा। तो यहाँ पे हम क्लास साइज 10 10 था, तो हमने 10 10 ऐड करते गया आगे तक। उसके बाद मैंने एफ इंटू एक्स फाइंड किया, प्रत्येक एफ को उसके रिस्पेक्टिव एक्स से हमने मल्टीप्लाई किया, तो मल्टीप्लाई करके जो हुआ लिखते गया हम आगे। उसके बाद हम सबको ऐड किए, तो उसको हम सिग्मा एफ एक्स से डिनोट किए, और फ्रीक्वेंसी को भी ऐड किए जिसको हम सिग्मा एफ से डिनोट किए। फिर मैंने फॉर्मूला लगाया मीन का, सिग्मा एफ एक्स बाय सिग्मा एफ, फिर मैंने पुट किया 177 885 बाय 25, कैंसिल किया 177/5, इसको फिर मैंने डेसिमल में निकाला, 35.4 मार्क्स इज द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन। नाउ स्टूडेंट्स, आई हैव टेकन अ क्वेश्चन इन व्हिच आई हैव टू फाइंड मीन, बट द मेथड इज हेयर द न्यू मेथड एज्यूम्ड मीन मेथड। अब मुझे इस क्वेश्चन में एक दूसरे मेथड से मीन फाइंड करना है जिसका नाम है एज्यूम्ड मीन मेथड। एज्यूम्ड मीन को हम लोग स्टैट में स्मॉल ए से डिनोट करते हैं, आपको इसमें एक एक स्टेप पे ध्यान देना होगा, समझिएगा। हमने क्वेश्चन में आपको दो चीज दिया हूं, क्लास इंटरवल और फ्रीक्वेंसी, दो चीज आपको हमेशा दिया रहेगा। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि क्लास इंटरवल और फ्रीक्वेंसी दो चीज दिए जाएंगे, जो कि मैं आपको दिया हूं 10 से 25, 25 से 40, इस तरह मैंने 100 तक दिया हूं, और उस सब का फ्रीक्वेंसी भी दिया हूं।
अब जैसे आप इससे पहले वाले मेथड में x फाइंड करते थे, यहां भी x फाइंड कीजिएगा, अपर लिमिट प्लस लोअर लिमिट अपॉन में 2, तो 25 प्लस 10 35, 35 बाय 2 17.5 डेसिमल में आएगा। उसके बाद आप देख रहे हैं कि यहां जो क्लास साइज है, जो यहां पे डिफरेंस है क्लास इंटरवल का, वो 15 का है, तो हमने 15 ऐड करते गए, 17.5 में 15 ऐड किए 32.5, उसमें 15 ऐड किए 47, इस तरह मैंने 15-15 को मैंने ऐड करते गए लास्ट तक। अब हमको सबसे पहले ए खोजना है, ए किस में से खोजा जाता है, तो ए आपको निकालना पड़ेगा एक्स में से, जो एक्स का वैल्यू होगा उसी में से ए का वैल्यू आपको निकालना होगा। तो अब कैसे निकालिएगा, तो आप गौर से देखिए, यहां तो डेटा 1, 2, 3, 4, 5, 6 है, तो यहां पर इवेन नंबर में है, टोटल 6 ऑब्जर्वेशन है। यदि ऑड ऑब्जर्वेशन होगा तो ऊपर और नीचे से हम सेम हटा के बीच वाला टर्म लेते हैं, बट हम इवन वाले में क्या करेंगे, जैसे यहाँ पे टोटल 6 ऑब्जर्वेशन है, तो अब आपकी यहां मर्जी है, चाहे तो आप नीचे से 3 छोड़ दीजिए, ऊपर से 2 छोड़ दीजिए, चाहे ऊपर से तीसरा टर्म ले लीजिए और नीचे से चौथा टर्म ले लीजिए, या नहीं तो ऊपर से चौथा टर्म ले लीजिए और नीचे से तीसरा टर्म ले लीजिए। तो हमने क्या किया है कि तो अब हम ए का वैल्यू यहां पे क्या लिए, 47.5, तो ये मेरा ए हो गया, यही ए है एज्यूम्ड मीन 47.5। अब हम डी फॉर डेविएशन, डी निकालेंगे इसमें एज्यूम्ड मीन मेथड में, डी निकलेगा, तो डी का फॉर्मूला यहां पे एक्स माइनस ए, कि एक्स जो आपने निकाला है यहां पे, ये डिफरेंट एक्स है, उसमें से ए को माइनस करेंगे, ए जो आपने यहां पे यूज किया है 47.5, तो 17.5 में से 47.5 माइनस कीजिएगा, माइनस 30 होगा, 32.5 में से जितने भी एक्स हैं उसमें से ए को, ए तो कांस्टेंट है, 47.5 एक ही है, बट एक्स यहां पे डिफरेंट है, तो प्रत्येक एक्स में से ए को माइनस करते जाएंगे, तो यहां पे माइनस 30 आया, यहां माइनस 15, फिर उसके बाद ये 15-15 आगे बढ़ते जाएगा, फिर 0, फिर 15, फिर 30, फिर 45। अब हमने एफ और डी को मल्टीप्लाई किया, तो लिखा एफ डी, एफ और डी, यानी 2 को माइनस 30 से तो माइनस 60, 3 को माइनस 15 से तो माइनस 45, 7 को 0 से तो 0, 6 को 15 से तो 90, 6 को 30 से तो 180, इस तरह मैंने एफ डी निकाला। अब मैंने सिग्मा एफ डी निकाला, सारे एफ डी को ऐड कर लिए, तो यहां पे मैंने सबसे पहले तीनों पॉजिटिव था, तो पहले पॉजिटिव को ऐड कर लिए, उसमें से ये दोनों नेगेटिव को ऐड करके माइनस कर लिए, तो मेरे पास 435 आया, और फ्रीक्वेंसी को ऐड कर लिए, सिग्मा एफ 30 आया। तो अब यहां पे मीन का एक नया फॉर्मूला होगा, मीन एक्स बार इक्वल टू ए प्लस, ए का मतलब एज्यूम्ड मीन, प्लस सिग्मा एफ डी अपॉन में सिग्मा एफ। ये फॉर्मूला है मीन निकालने का एज्यूम्ड मीन मेथड से, ए, ए का मतलब एज्यूम्ड मीन, जो कि मैंने यहां पे 47.5 लिया हूं क्वेश्चन में, प्लस सिग्मा एफ डी जो मैं यहां निकाला हूं 435 अपॉन में सिग्मा एफ जो मैंने यहां पे 30 निकाला हूं। तो अब यहां ए का वैल्यू पुट कर दीजिए 47.5, सिग्मा एफ डी मेरा 435 आया है और सिग्मा एफ 30 आया है। अब मैं पहले इन दोनों को हम कैंसिल कर देता हूं, 5 से 5, 6 जा 30, 5, 8 जा 40, 5, 7 जा 35, फिर 3 से कैंसिल करेंगे, 3, 2 जा 6, 29, 3 जा 87, तो ये आया 47.5, और 29 में 2 से डिवाइड करेंगे तो 14.5 होगा, इन दोनों को ऐड कर देंगे तो ये हो जाएगा 62, दैट इज 62 इज द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन। तो आपने क्या देखा कि इस मेथड में नया चीज क्या था, कि सबसे पहले एक्स में से एज्यूम्ड मीन को खोजना। तो एज्यूम्ड मीन कैसे खोजेंगे, तो हमने आपको बताया था कि यदि ऑब्जर्वेशन इवन हो तो आपकी मर्जी है ऊपर से या नीचे से, आप जो बीच वाला टर्म होगा उसमें ऊपर या नीचे से कोई एक ज्यादा करके ले लीजिएगा, और जो ऑड वाला ऑब्जर्वेशन होगा तो ऊपर नीचे सेम टर्म को छोड़ के बीच वाला टर्म हमको लेना है ए का वैल्यू। फिर मैंने डी निकाला एक्स माइनस ए से, प्रत्येक एक्स में से ए को माइनस किया तो डी निकला, फिर मैंने एफ डी को मल्टीप्लाई किया, करते गया, फिर इसको ऐड किया, फिर सिग्मा एफ निकाला, फिर फॉर्मूला पुट किया ए प्लस सिग्मा एफ डी बाय सिग्मा एफ, फिर पुट करके मेरा आंसर आया 62। नाउ स्टूडेंट्स, हियर आई हैव टेकन a question in which we have to find mean by step deviation method. ये mean निकालने का तीसरा method है और last method है mean निकालने का, थोड़ा सा लंबा है, थोड़ा ध्यान दीजिएगा।
आपको पता है कि मीन निकालने के लिए चाहे कोई भी मेथड हो, आपको दो इन्फॉर्मेशन दी जाएगी, एक तो क्लास इंटरवल जो यहाँ नंबर ऑफ प्लांट्स के फॉर्म में है, और दूसरा फ्रीक्वेंसी जो यहाँ नंबर ऑफ हॉर्सेस के फॉर्म में दिया हुआ है। उसके बाद जितने भी आप देख रहे हैं सारा आपको करना होगा। तो यही चीज आपको ध्यान में रखना है कि क्या फाइंड करेंगे, और फिर फॉर्मूला मैंने नीचे लिखा हूं। तो सबसे पहले ये दो इन्फॉर्मेशन आपको दी हुई है, क्लास इंटरवल और फ्रीक्वेंसी। तो सबसे पहले हम x निकालेंगे, इस मेथड में भी x की जरूरत है, तो x फाइंड करेंगे। x कैसे फाइंड करते हैं अब ये हमको बताने की जरूरत नहीं है, आपको पता है अपर लिमिट प्लस लोअर लिमिट बाय 2, तो 2 प्लस 0 2, 2 बाय 2 यानी 1। उसके बाद फिर हम 2 2 ऐड करते गए, चूंकि क्लास इंटरवल में 2 का डिफरेंस है, तो 1 प्लस 2 3, 5 7 9 11 13। अब इस x में से हमने एज्यूम्ड मीन यहां पे खोजा, क्योंकि इसमें भी a की जरूरत पड़ेगी। वैसे ये मेथड स्टेप डेविएशन है, फिर भी यहाँ पे ए की जरूरत पड़ेगी, जिससे कि मैंने पिछले क्लास में बताया था एज्यूम्ड मीन मेथड से जब मैंने मीन निकाला था तो वहां पे भी मैंने ए लिया था। तो ए कैसे लेंगे यहाँ पे, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो ऑब्जर्वेशन है टोटल वो 7 है, 1 2 3 4 5 6 7। तो हमने कल बताया था कि जब ऑड होता है तो वहां लेना बड़ा इजी होता है, कि सेम नंबर ऊपर से और नीचे से छोड़ दिया, जैसे नीचे से भी 3 टर्म छोड़ दिया, ऊपर से भी 3 टर्म छोड़ दिया, तो बीच वाला जो टर्म होगा, बीच वाला जो नंबर है वही ए का वैल्यू होगा। तो मैंने ए 7 ले लिया। अब हमने डेविएशन निकाला डी, डी का फॉर्मूला होता है एक्स माइनस ए, जो मैंने कल भी आपको दिखाया था एज्यूम्ड मीन मेथड में, प्रत्येक एक्स में से ए को माइनस करते जाएंगे। तो जैसे एक्स मेरा पहला है 1 और ए का वैल्यू मैं 7 लिया हूं, तो 1 में से 7 माइनस करेंगे -6। उसके बाद आपको क्या करना है कि जितना क्लास इंटरवल में डिफरेंस आपका था उतना आपको आगे बढ़ते, इसमें 2 आगे बढ़ेंगे -4, फिर 2 आगे बढ़ेंगे -2, फिर आगे बढ़ेंगे, फिर आगे बढ़ेंगे 0, फिर आगे बढ़ेंगे 2, फिर आगे बढ़ेंगे 4, फिर आगे बढ़ेंगे 6। तो इस तरह हम 2 बढ़ते जाएंगे। क्यों 2 बढ़ते जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे क्लास इंटरवल में हमारा 2 का डिफरेंस है। अब हम u निकालेंगे, यहाँ पे नया चीज u आ गया, क्योंकि d तक तो मैंने कल भी निकाला था एज्यूम्ड मीन मेथड में। अब यहाँ पे u निकालने का फॉर्मूला है स्मॉल u d बाय h, d में h से डिवाइड करते जाएंगे। अब आप पूछेंगे h क्या है, तो h है क्लास, जो क्लास इंटरवल है उसका डिफरेंस है, जैसे 0 से 2 में 2 का डिफरेंस है, फिर आगे भी 2 का डिफरेंस होते गया, तो वह एच का वैल्यू है। और d हमने यहां पे निकाला हूं, तो -6 में 2 से डिवाइड करेंगे -3, -4 में 2 से डिवाइड करेंगे -2। इस तरह हम d में 2 से डिवाइड करके u निकाल लिया। उसके बाद हमने f को u से मल्टीप्लाई करते गया, प्रत्येक f को प्रत्येक u से मल्टीप्लाई किया, 1 को -3 से किया -3, 2 को -2 से किया -4, 1 को -1 से किया -1, 5 को 0 से किया 0, 6 को 1 से किया 6, 2 को 2 से किया 4, 3 को 3 से किया 9। अब फॉर्मूला देखिए, अब मैंने क्या निकाला, सिग्मा एफ यू निकाला और सिग्मा एफ निकाला, जिसकी जरूरत पड़ेगी हमको फॉर्मूला में। तो सिग्मा एफ यू कैसे निकाला, पहले पॉजिटिव वैल्यू को ऐड कर दिया 19 हुआ, फिर निगेटिव को ऐड कर दिया -8 हुआ, 19 में से 8 को माइनस किए चूंकि ये निगेटिव है तो 11 हुआ, और सिग्मा एफ सारे नंबर को ऐड कर दिए 20 हुआ। अब हमने मीन का फॉर्मूला, स्टेप डेविएशन मेथड से मीन का फॉर्मूला होता है ए प्लस, यहाँ पे ए स्मॉल ए जो कि एज्यूम्ड मीन है, प्लस ब्रैकेट के अंदर सिग्मा एफ यू अपॉन में सिग्मा एफ इंटू एच। अब आपको देखना है कि ए का वैल्यू आपने क्या लिया था, याद होगा 7, सिग्मा एफ यू का वैल्यू क्या लिए हैं, क्या आया है 11, सिग्मा एफ का वैल्यू कितना आया है 20, इंटू ये इंटू इस ब्रैकेट के साथ है, इस इंटू को 7 से कोई मतलब नहीं है, एच। तो जैसा कि आपने एच ऊपर भी यूज किया है, तो एच कैसे लेते हैं, तो एच होता है क्लास इंटरवल का डिफरेंस, जिसको क्लास साइज स्टैट में कहा जाता है या क्लास विड्थ कहा जाता है। तो आप देख सकते हैं आपके क्लास इंटरवल का क्लास साइज 2 है, क्योंकि प्रत्येक क्लास इंटरवल में 2 का डिफरेंस है, तो हम यहां से 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे, एच की जगह पे 2 ले लेंगे, तो ये हो गया 7 प्लस 11 बाय 20 इंटू 2, 2 से इसको कैंसिल कर देंगे 10, 7 प्लस 11 बाय 10, 11 में 10 से डिवाइड करेंगे 1.1 होगा, 7 में 1.1 को ऐड कर देंगे 8.1 होगा, तो दैट इज रिक्वायर्ड मीन इज, रिक्वायर्ड मीन इज 8.1 एंड दैट इज द आंसर। तो आपने क्या देखा,
कि इस मेथड में थोड़ा सा आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि क्या क्या चीज हम निकालते हैं। जैसे कि एजुन मीन में तो हम डी तक निकाले ही थे, बस इसमें एक्स्ट्रा यू निकालना होगा आपको, जिसका फॉर्मूला लिख दिया हूं डी बाय एच ब्रैकेट के अंदर, और फिर एफ यू निकालना होगा। और फॉर्मूला में सिर्फ दो ही चीज की जरूरत है, एक सिग्मा एफ यू की और एक सिग्मा एफ की, बाकी ए और एच तो आपको पता ही है, ए एजुन मीन होता है और एच जो होता है वो क्लास इंटरवल का डिफरेंस होता है।